देखिए आप आज हम बस के लिए करें माइनक्राफ्ट एंड गाइस आज हम माइनक्राफ्ट पे बिल्ड करने में तो गाइस आपने जैसे कि देखा था कि आंटी आए थे और सारा साफ करके चले गए, ठीक है। लेकिन मम्मी का अभी तक किचन स्टेट सुबह को हुआ था, अब सुबह तक नहीं हुआ था। लेकिन अभी देखिए गाइस अभी थोड़ा बहुत हुआ है किचन का। और देखिए गाइस अभी मैं कहाँ से, तो गाइस देखिए घर का बहुत ज़्यादा बुरा हालत हो गया। देखिए गाइस अभी तो देखिए यहाँ का कितना बुरा हालत है। देखिए गाइस अब मैं आपको अपना किचन टूर देता हूँ। पहले हम बेसिंग से स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइस ये सेंसर है, ये ऑटोमेटिक है। देखिए यहाँ पर लाइट बत्ती जलता है जब होता है ना। चलिए गाइस हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए गाइस मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। देखिए गाइस पहले आता है ये हमारा पूरा, देखिए गाइस ये लेकिन कांच का लगता है, लेकिन प्लास्टिक का है सारा गाइस। और खाली ये कांच का है, बाकी सब प्लास्टिक। देखिए गाइस ये भी प्लास्टिक का है। देखिए दबा के देखिए ना तो लगेगा प्लास्टिक का। और देखिए गाइस इंडक्शन, देखिए हमको तो डर लगता है कभी ना कभी इंडक्शन भी स्टार्ट हो जाता है, इतनी लंबी सोचे। देखिए गाइस अरे बाप रे पानी खा गया। देखिए और कितना मस्त है गाइस। देखिए गाइस ये पंखा है, लेकिन अभी क्या पता चल ही नहीं रहा। पता नहीं गाइस। देखिए ये हमारा गीजर है, यहाँ से पानी जाता है बाथरूम की तरफ। वहाँ से बाथरूम होता है ना, वहीं पर गीजर है, वहाँ पर एक रेड बत्ती रहता है, उसको ऑन कर देंगे तो पूरा पानी आएगा, गर्म पानी का। देखिए गाइस नीचे हम लोग है ना लाइट लगाए दिखाते। देखिए गाइस लाइट, एक ये रहा लाइट और एक ये रहा लाइट, दो लाइट लगवाए थे। देखिए गाइस ये देखिए ये हम लोग लगाए हैं। देखिए गाइस यहाँ पर नीचे फ्लोर, एक आदमी यहाँ पर सो भी सकता है। देखिए कोई काम करने वाला रहेगा तो यहीं पर सो जाएगा क्या। और देखिए गाइस रोटी ऐसे कर देंगे और बेलना ऐसे करेंगे गाइस, ऐसे मस्त लगता है गाइस। गाइस देखिए मैं तो आपको ये दिखाया नहीं। देखिए गाइस यहाँ का कितना सारा चम्मच है और स्पेशली तो ये है मस्त। और देखिए गाइस और ये कुकर है, ये कुकर लगता नहीं लेकिन है जरूर गाइस। देखिए उधर कप रखा हुआ है, देखिए गाइस कप। और देखिए गाइस मम्मी यहाँ पर हैंगर मंगवाई थी, देखिए वहाँ पर ये रखा हुआ है। और गाइस ये रूम देखिए कितना मस्त लग रहा है गाइस। और आपको मैं अभी होम टूर दे रहा हूँ ना, मतलब कि किचन टूर दे रहा हूँ ना। अगर मैं बाद में होम टूर भी दूंगा, जब हो जाएगा ना साफ तो मैं आपको होम टूर भी दूंगा। अगर वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल, तब तक के लिए बाय।